वर्षा प्रभाव में गजपति गंजाम जिले में किछि मात्रा क्षयक्षति होइछि तेबे बड़ धरणर कोनोसी विपद नाही बोली सूचना दैछन्ति स्वतंत्र रिलीफ कमिशनर प्रदीप कुमार जेना। गभीर अवपात रे परिणत होइछि। एहार प्रभाव ओडिशा उपरे आउ नाही। आगामी 12 घंटा रे दुर्बल हेबो लघुचाप। दक्षिण उपकूल ओडिशा रे 5टी जिल्ला रे वर्षा संभावना रहितबा बेले अन्य जिल्ला मानकरे पाग सुखिला रहिबो। 7 दिन जाए बड़ वर्षार संभावना नाही। तो एसबू भितर गंजाम पात्रपुर ब्लॉक रे प्रशासनिक अधिकारी पहुंची वर्षा प्रभावित अंचल परिदर्शन करने। तेज बड़ कथा होची साहिर जो महिला माने रही से प्रशासनिक अधिकारी सहित आलोचना करिसेंती समस्या बाबद में तेरे संपर्क अधिक सूचना आम प्रतिनिधि वीरोत्तम साहू जोड़ी। वीरोत्तम जो भाव अधिकारी पहुंचले एवं गाँ लोकों साही लोकों आलोचना कले स्थिति संपर्क में यापर कौन कार्यानुष्ठान से संपर्क में किसी कि देखो गत 2 दिन जनित वर्षा पात्रपुर ब्लॉक होचे आंकुली पंचायत पूरा अवस्थित पहाड़िया अंचल रे एवं सेठारे भीषण वर्षा जो एमती 4 ରୁ 5 खंड गाँ जहाँ थिला से गाँ गुड़ाक जलबंदी थिला। गाँव दुई पार्श्व प्रखर स्रोत नदीर प्रखर स्रोत एवं से मझे थे एमती कि आज किसी मात्रा वर्षा कमिबा परे से बाहर को आसवा सक्षम होती एवं जितेबाला प्रशासनिक शेषे दक्षिणांचल कमिशनर एवं उपजिलापाल ब्रह्मपुर समेत बीडीओ तहसीलदार जिते पहुंची से आंकुली पंचायत को जीवा रास्ता जो पहुंची से माटी रतटा जो खसी एवं पर्यंत तार समाधान होइनी एवं से फेरी से रास्ता लोक मैंने बहुत काकुति मिनत नेहुरा करते आमको किसी खाद्यर अभाव एवं पानीय जलर उत्कट समस्या एमती से घर भी 10 खंड घर भी जो भांगी जाइए तार दृश्य भी आम देखु एवं तापर लोक मान दुख बुझापी प्रतिश्रुति देते दक्षिणांचल कमिशनर एवं उपजिलापाल ब्रह्मपुर। लिपि धन्यवाद वीरोत्तम सूचना। ये किसी लैंडस्लाइड होता से देखिक एनालाइज करने आसलु और वर्षा सारा पर काम आरंभ हम गोटे दिन भितर सारे आम चेष्टा पानी काली जिते बेले वर्षा होता किसी गाँव भितर पानी फसला बट एबे टिके सुखी बेसी डैमेज आम आसेस करूँ डैमेज बेसी है नहीं जो भी माइनर डैमेज होता आम आसेस करके डिस्ट्रिक्ट को पठाइबू। प्रशासन तरफ आमको तो किसी सहायता पहुँचनी ये जो वर्षा बर्तमान आमर जोड़ा कि रोड चली रोड रो उभय पार्श्व जोड़ा कि पत्थर माने पहाड़ धसी की पूरा बुसीड़ी की पूरा रोड रास्ता को कवर कर देछि प्लस जोड़ा कि अलग अलग गाँव में पूरा माडुआ गुमा शीर्षिगंड बेरापुट से गाँव आम पानी माने पानी अच्छी जोड़ा मैंने बहुत गुड़े गाँव एमती पूरा बहुत असुविधार अच्छा प्लस जोड़ा कि सब कलेक्टर सार गोड़ धरिकी जोड़ा कि रिक्वेस्ट करी बर्तमान मशाणी यार गाँव आपण मैंने जाइए भी देखिपारे पोरी